राधे राधे, कैसे हैं आप सब। आई होप सो सब बढ़िया हो। अनाया की तबीयत थोड़ी ख़राब है तो मैंने उसके लिए एक इजी होम रेमेडी बनाई, सोचा आप सबके साथ भी शेयर कर दूं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया कढ़ाई, उसमें डाला है थोड़ा सरसों का तेल। सरसों का तेल घर का हो तो बेस्ट होता है, अदरवाइज़ कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हो। उसमें थोड़ी 4-5 लहसुन की कलियाँ और अजवाइन। लहसुन में भी एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो सर्दी खांसी में काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। अब सबको अच्छे से भून लेना है और जब तक भूनना है जब तक तेल से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। भूनने के बाद थोड़ा ठंडा करने के लिए रख दें और फिर से अच्छे से छान लें। अब हमारा मैजिकल ऑयल बनकर रेडी है। इससे आप अपनी बेबी की जेंटली मसाज कर सकते हैं, पैरों पर, चेस्ट पर, बैक पर। ये इंस्टेंटली कंफर्ट देता है और कुछ देर बाद बेबी को नहला सकते हैं फॉर बेस्ट रिजल्ट। रेमेडी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।